बंद करो। मुझे पता था कि तू सो रही होगी, मुझे पता था। देखो टाइम देख लो, अबे घड़ी बंद हो गया है। एक्चुअली अभी 10 बजने वाले हैं और इनको देखो अभी तक बेड नहीं उठा इनसे। बस देखो कंबल में घुस के सो रही है। मैं जब गया था वहाँ सो रही थी मेरे पास, अभी देखो यहाँ पे आ गई है। बस यही डिफरेंस हुआ है मेरे जाने आने में।